आप दोस्तों कितनी ज़्यादा भीड़ है यहाँ पे। लाइन लगाने के लिए भी ना कम से कम जो है कि आधे घंटे का इंतजार करना पड़ रहा है। ये देखो ये भर भर के आ रहे हैं जा रहे हैं, इतने सारे हैं। फिलहाल मैं अभी निकली हूँ ठीक बाजार के मार्केट के लिए। यहाँ पे मेरा स्कूल पड़ता है, उसी से निकलेंगे वहाँ से। अभी दोस्तों लगभग जो है कि 15 मिनट रह गए हैं 2 बजने के लिए, और अभी मेरे दोस्त भी यहाँ पे खड़े हो रखे हैं मेरे इंतजार में। और आज हम जाने बहुत ही प्यारी जगह, अभी बताते हैं हम लोग कहाँ जा रहे हैं। तो चलिए जानते हैं। कैसा मीनाक्षी? मीनाक्षी हम बढ़िया है सब, आप बताओ कैसे हो? बहुत यार बहुत बढ़िया है ना। और सभी हमारे दोस्त दोनों बहुत ही प्यारे से हैं दोनों, मतलब तीनों के तीनों मेरे क्लासमेट ही है ना। और कुछ कहना चाहोगे? और क्या ही कहना चाहिए, सपोर्ट करते रहिएगा ऐसे ही। हाँ थैंक यू है ना। तुम बोलना चाहोगे कुछ अंजलि? तो बहुत शर्म आती है। चलो कोई बात नहीं। फिलहाल अभी यहाँ पे बहुत धूप हो रखी है, भीड़ भाड़ बहुत ज्यादा है। निकलते हैं थोड़ी देर में यहाँ से भी। आगे में जाना है ठीक रामनगर की ओर, और मेरे दोस्त अभी तैयार हैं। फिलहाल भी दोस्तों पहुंच चुके हैं ठीक रामनगर में, और अभी टाइम हो रहा है 2:15 का। बहुत भीड़ भाड़ है, साथ में बहुत सारी आवाजें आ रही हैं गाड़ियों की, और मतलब खाना बहुत ज्यादा है क्योंकि हमारे यहाँ इतना अभी जो है कि भीड़ भाड़ नहीं है, और काफी अच्छा माहौल है वहाँ का। हमारे साथ लोग जो है कि लगातार बने हुए हैं, और अभी आपको दिखाते हैं कहाँ पे जा रहे हैं। आज हमारा ऑडिशन, किस चीज का ऑडिशन है, क्योंकि यहाँ पे है ना रामनगर में जो है कि डांस सिंगिंग, आपको जो भी आपके पास जो भी टैलेंट है आप उसको जो है कि दिखा सकते हो है ना। तो फिलहाल मैं जा रही हूँ सिंगिंग के लिए, मेरी फ्रेंड जा रही है वो भी सिंगिंग के लिए जा रही है। बहुत अच्छी है, आप लोग सुन के बताना आपको कैसे लगती है हमारी आवाज है ना। क्यों मीनाक्षी? मैं यही पे गा दूं? हाँ तुम लोग ये गा लो है ना। तो वो जा रही है राइटिंग के लिए, और अभी हमारे साथ बाकी सब आप लोग देखना कैसा मेरी आवाज है। जितना मेरे को टाइम मिलेगा दिखाने का। हाँ आवाज लेके तो आप लोग मतलब बताना जितना मेरे से हो सके मैं आपको दिखाऊंगी, क्योंकि ना मेरे को पता नहीं है अभी कैसे होगा, क्योंकि मैं फर्स्ट टाइम वही मेरा हो रहा है। बन बन डार डार में हारे, बन बन डार डार में कारी घटा घन फिर उमड़ावत कारी घटा। गाना क्या था मेरा? ये तेरा सिंगिंग है।
देखते हैं कि सिलेक्ट होते नहीं होते हैं, वैसे तो यही विश करना चाहते हैं। दोस्तों बहुत भीड़ थी पर हमारा नंबर ना बहुत जल्दी आ गया था क्योंकि हम लोग ना सही टाइम पे यहाँ पे पहुँच चुके थे और उसके बाद ना हमने यहाँ पे फॉर्म जो है कि जल्दी से फिल कर दिया था। उसके बाद हमारा नंबर आया और हम ऊपर गए, फिर यहाँ पे जो है कि बढ़िया से हमारा नाम आया। तो पहले मीनाक्षी का आया था, फिर दीपिका का आया था, फिर मेरा आया था। तो सर को मैंने बहुत ही पसंद आया, मैंने गाना गाया था ये क्या बात है आज की चांदी में। और आपको कैसे लगा आप बताना। और क्या है कि जिससे मेरे को मतलब वीडियो बनाने का मौका मिला, मैंने बनाया आप सभी को और ये मिल रखा है। और बोला अगर आपका जो है कि नाम अगर सेकंड में निकल जाता है उसके लिए आपको मैसेज आएगा 2-4 दिनों में, है ना। तो यहाँ पे खुशी के तो डांस हो रहा है इतना डांस कर रहे यार। अरे देखो यार, यहाँ देखो, ठुमका लगाओ जाओ ये बहुत खुश हो रही है, इसने बहुत अच्छा गाना गाया था। तुम लोग कौन सा गाना गाया था? बोले बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत ज़्यादा खुशी मिल रही है हमें यार जब कोई बंदा अगर दिल से गाता है ना तो उसकी खुशी किस इस प्रकार से होती है। मीनाक्षी कैसा लग रहा है तुम्हें? मस्त देखो हाँ यार, मीनाक्षी देखो, हाँ बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत मस्त। ये देखो आप दोस्तों कितनी ज़्यादा भीड़ है यहाँ पे। लाइन लगाने के लिए भी ना कम से कम जो है कि आधे घंटे का इंतजार करना पड़ रहा है। हम लोग को इतनी जल्दी जो है कि सीट मिल गई थी कि हम लोग इतनी जल्दी आगे चले गए थे। अभी दोस्तों हमारा हो चुका है और अभी यहाँ पे जो कि मानसी जो कि तैयार हो रखी है फिलहाल, बहुत ही प्यारी सी लग रही है। और इनका जो है कार्यक्रम है वो उनका मॉडलिंग में, थोड़ा घूम के दिखा दो यार तुम कैसे लग रहे हो। बहुत ही प्यारी सी लग रही है ना। और हमें पता है तुम निकल जाओगे, है ना। थैंक यू। हाँ चलो तो चलो जी थोड़ा सा फोटो वगैरह खींचते हैं। क्यों मानसी, हो जाएगा तो फोटो। चलो ये दोस्तों निकल चुके हैं ठीक जो है कि जहाँ पे हमारा ऑडिशन हुआ था वहाँ से निकल चुके हैं। और आज का काफ़ी सुंदर रहा हमारा और सभी ने मतलब बहुत ही अच्छे से किया था। और यहाँ पे जब भी मिला हमें मिला मतलब कि ये जो कार्ड वगैरह मिला हुआ है इसको आगे तक मतलब संभाल के रखना है ताकि हमारा जब भी नाम आएगा आगे के लिए तो उसको जो है कि वहाँ पे लेके जाना है ना। तो बहुत मस्त लगा, सबको बहुत पसंद आया ऐसे। और फिलहाल अभी यहाँ पे निकल चुके हैं, थोड़ा कुछ खाते पीते हैं और यहाँ से फिर घर की ओर निकलते हैं। ये देखो ये भर भर के आ रहे हैं जा रहे हैं, इतने सारे हैं वही जा रहे सारे। ट्रैफिक भी हो रहा है, इतने सारे बच्चे देखो उसमें बैठे हैं। मौसम भी खराब हो चुका है मौसम एकदम बहुत हमने गाइस इतना अच्छा गाया कि मौसम भी आके हमें कह रहा है वो ऐसा हो गया आज मौसम बहुत अच्छा गाना, बड़ा बेईमान है। ये वाला गाना हो गया उसमें तो, है ना। नया गाना। हाँ दोबारा गाते चलो यहीं मेरे को गिराना चाह रही है तू? वैसे यार बहुत मज़ा आया यार। अभी तो हमारे स्कूल से बहुत सारे आ रखे हैं, वो भी अभी जो है कि अपना दे रहे हैं ऑडिशन। बस उनका भी अच्छे से हो जाए जैसे हमारा हुआ है। मैं गाना चुरा रहा था ये बाहों में बाहें। बारिश भी हो रही है यार, धीरे धीरे बारिश हो रही है और हम लोग बैठ गए हैं ऑटो में और बहुत ही तेज़ मतलब जाके लग रहा है कि बारिश आएगी। सुबह भी आई थी, अब भी आने वाली है। कोई प्रोग्राम हो रहा है भगत सिंह, यार भगत सिंह चौराहे पे। अरे ये तो वो है हाँ हरीश रावत जी आ रहे हैं। भाई बहुत तेज़ बारिश हो रही है रामनगर में। देखते हैं प्रोग्राम में क्या होता है क्या पता प्रोग्राम में ना हो रही है। हाँ वैसे रामनगर में बहुत ज़्यादा बारिश होती है, पीर बाजार में बहुत कम होती है।
दोस्तों मैं पहुंच गई थी घर लगभग जो है कि 4:30 बजे के करीब, और बहुत तेज़ बारिश में मैं जो है कि भीगते आई हूँ। यहाँ जो मौसम है एकदम जो है कि बादल लगे हुए हैं, बहुत तेज़ हवा चल रही है, साथ में अभी थोड़ी देर बारिश भी आएगी। देखो तो कितना काला सा हो रखा है मौसम, बस अब बारिश आने की देर है। और आपको हमारी आज की वीडियो कैसे लगी दोस्तों कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और हमारा अच्छा सा आज का कार्यक्रम भी बहुत बढ़िया सा रहा है, मेरे टेस्ट भी जो है कि पूरे हो चुके हैं। जो चलिए दोस्तों आप सबको ऐसे ही लगातार बहुत प्यारी वीडियो मिलती रहेगी। दोस्तों मिलते हैं आप सभी को